बच्चों के खांसी बुखार के लिए बनी दवा बच्चों की मौत का कारण बन गई। मामला जम्मू के उधमपुर स्थित रामनगर इलाके का है, जहां बच्चों को खांसी बुखार के लिए दी गई दवा कोल्ड बेस्ट पीसी सिरप कई नन्ही जिंदगियां लील गई। जिसके बाद जम्मू कश्मीर राज्य औषधि नियंत्रण विभाग हरकत में आया और हिमाचल के काला आम में बन रही इस दवा की फैक्ट्री डिजिटल विजन पर कार्रवाई के लिए एक्शन प्लान तैयार किया। काला आम में फैक्ट्री पर रेड हुई तो पता चला कि इस दवा का वितरण कई प्रदेशों में किया गया है। हरियाणा के अंबाला में इस दवा की सप्लाई की गई तो विभाग ने शिवा मेडिकल एजेंसी पर छापेमारी कर कोल्ड बेस्ट पीसी सिरप की दवाइयों को कब्जे में ले इनके सैंपल लिए। हरियाणा औषधि नियंत्रक नरेंद्र आहूजा ने बताया, इस दवा का प्रयोग लोग बिल्कुल न करें। इसमें ऐसे तत्व का इस्तेमाल हुआ है जिसके प्रयोग से जम्मू में बच्चों की मौत हुई है। उन्होंने बताया, पीजीआई में टेस्ट के बाद जो रिपोर्ट आई उसमें यह पूरा खुलासा हुआ है। अंबाला से 300 बोतल इस सिरप मिलने के बाद उसके सैंपल ले लिए हैं। राज्य औषधि नियंत्रक हरियाणा, ये मामला हमारे प्रकाश में तब आया ध्यान में जब राज्य औषधि नियंत्रक जम्मू कश्मीर राज्य ने, लतिका खजूरिया, उन्होंने लिखा हमारे को कि ये एक दवा है कोल्ड बेस्ट पीसी सिरप। इसकी वजह से बच्चों को कुछ समस्या उत्पन्न हो रही है और उधमपुर के रामनगर क्षेत्र में, जो कि जम्मू कश्मीर में है, वहाँ इसके रिएक्शन रिपोर्ट हुए और कुछ बच्चों की उन्होंने जो बताया कि कुछ की डेथ भी हुई। तो उन्होंने पीजीआई से इस दवा की जांच करवाई तो पीजीआई ने बताया कि इस दवा में एक डाई इथिलीन ग्लाइकोल नाम की कोई इम्प्योरिटी पाई गई है, जो कि प्रोपीन ग्लाइकोल इसको बनाने में काम में आता है, उसके अंदर पाई जाती है। उसके बाद ये जो फर्म है जिसने इस दवा का निर्माण किया वो डिजिटल विजन काला अम्ब हिमाचल प्रदेश में है। इसको मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, डिजिटल विजन काला अम्ब हिमाचल प्रदेश में इस दवा का निर्माण हुआ है, जिसमें कि प्रोपीन ग्लाइकोल के साथ डाई इथिलीन ग्लाइकोल नामक एक सब्सटेंस पाया गया, जिसके कारण बच्चों को समस्या पैदा हुई और बच्चों की डेथ जम्मू एरिया के अंदर रिपोर्ट हुई। उसके बाद वहाँ जांच अब चल रही है जम्मू इधर हिमाचल प्रदेश में कालाम में, और वहाँ से हमारी जो टीम है वो हमारे संपर्क में है। वो जहाँ जहाँ बता रहे हैं कि इस दवा का निर्माण करने के बाद निर्माता कंपनी ने जहाँ जहाँ स्टॉक बेचा है उन स्थानों पर अलग अलग राज्यों में इसी प्रकार की रेट्स चल रही हैं, जिसमें हरियाणा भी एक है। हरियाणा में कुछ सामान ओरिसन फार्मा करके एक इंडस्ट्रियल एरिया में एक दुकान है, वहाँ पर शिवा मेडिकल एजेंसी वहाँ आया है और उसके बाद कुछ अन्य स्थानों पर गया तो शिवा मेडिकल एजेंसी पर इसका ये स्टॉक मिला है। बैच नंबर भी वही का वही मिल गया है, OL5201। और मैं ये चाहता हूँ कि इस दवा की ये शीशी और ये बैच नंबर आप मीडिया के माध्यम से सभी को बता दें ताकि कोई इसका प्रयोग ना करे। और जितनी भी बोतलें, लगभग 300-400 बोतलें मिली हैं, 300 बोतल इसकी, इसको हम अभी सैंपल भर लेंगे और जांच के लिए आगे भेज देंगे। ये आपकी दवा किस चीज़ के लिए यूज होती है? ये दवा खांसी के लिए, बुखार के लिए प्रयोग होती है, लेकिन इस दवा के जो ये इंग्रेडिएंट है पैरास्टामोल, फिनाइलेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड, CPM वगैरह, उसकी वजह से नहीं है। लेकिन इस दवा को निर्माण करने में जो सॉल्वेंट है प्रोपीन ग्लाइकोल, उसकी वजह से समस्या आई कि वो जांच करके नहीं डाला गया और उसमें एक इम्प्योरिटी है डाई इथिलीन ग्लाइकोल, जिसकी वजह से बच्चों में रीनल फेलियर हो जाता है, किडनी फेल हो जाती है और समस्या आती है। इसलिए इस दवा को तुरंत प्रभाव से इस बैच नंबर को हम सील कर रहे हैं और इसके नमूने भर के जांच हेतु भेज। कितनी मात्रा में पाई गई है सर? अभी लगभग 300 बोतलें हैं। 124 इस बैच की पाई गई हैं, 200 और पाई गई हैं, लेकिन हम तो टोटल किसी भी बैच की हो सबको बंद। आगे विभाग की क्या कार्रवाई रहेगी? आगे इसके नमूने भर करके हम जांच हेतु भेजेंगे और फिर उसके बाद जो भी कार्रवाई होगी, FIR दर्ज करवानी है या अदालत में मुकदमा डालना है, वो डाला जाएगा। मैं यहाँ ये बता दूं कि इसमें उम्र कैद तक की सजा अब सरकार ने प्रावधान करके डाल दी है और जांच में यदि इसमें डाई इथिलीन ग्लाइकोल कंफर्म हो जाता है तो उम्र कैद से कोई रोक नहीं सकता। सर के या विक्रेता के? इसमें अब प्रावधान बड़े स्पष्ट हैं। आज से एक सप्ताह पहले केवल दवा निर्माता के खिलाफ कार्रवाई होती थी, लेकिन अब जो दवा बेचने वाला है वो भी बराबर का जिम्मेवार है। उसको प्रूव करना होगा कि उसने ये बिल पर ली
उसमें इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की और बिल पर ली और उचित तापमान पर रखी, वो उसकी सिरदर्दी होगी। जो मुकदमा दर्ज करवाया जाएगा वो निर्माता और सभी के खिलाफ। तो यहाँ पे जो सैंपल पाए गए हैं वो सभी मानकों के अनुसार सही अभी पाए गए हैं? अभी अभी रिपोर्ट आने के बाद इस पर टिप्पणी